चलो जी यासर खान जी। सही है तू भी आइए हथ कर तेरी वीडियो बनाइए। आजा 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 यासर खान आ गया। हो जा भागे आओ भागे आओ। ठीक है तेरा ब्लॉग तैयार पे होंदा है। ठीक है यासर खान है फुल मेहनत कर रहा है। क्या बात हो गया खोचा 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 हो गया लगता खोचा थक गया है। ये क्या खलो रहा है ये क्या खलो रहा है। खोचा थक गया है खोचा थक गया है तो फिर क्यों खलो रहे हैं। मिट्टी धरोनी है उची हो गई है तो हूँ मैं की करा स्वागत कर लवा तेरी वीडियो बनाता रहा तेरी वीडियो बनाता रहा तेरी वीडियो बनाता रहा। खलोवा के बह जा खलोवा के बह जा ए लो जी मैं बह गया है। चलो जी खोचा सारी मिट्टी कट्ठी कर ली है। खोचा देखना जड़ेगी आप भी सारा कट्ठा कर जड़ेगी और मैनू उठा जड़ी फिर आवा सोचा नहीं सकून सोचा नहीं सकून सोचा नहीं सकून सोचा नहीं सकून आना से चंगा तू मेहनत में करना है। ठीक है खोचा रुक जा खोचा रुक जा खोचा रुक जा ओ वे आनस मेहनत कर दे पिया हैं खोचा ओ आनस स्प्रे करने लगे है पेठे आने लगे है आनस पेठा किडाक हो गया किधर ओ साहब दे ए चलो जी ओ राम नाल चलो जी हो जा सारा बीन तू इकट्ठा कर जड़े है। वीडियो तेरी बनती है। चलो जी खोजा जी बंद कर छेड़ा ट्रैक्टर खोजा ट्रैक्टर बंद कर छेड़े नहीं हर मेरी से तू बंद कर छड़िया चलो जी कितने को चलिए नरी ओ वे कमान उथे कॉल पे पार्टी कर रहे हैं फुल मूड च भाइयों ने बना लिए सोचा तेरी सलाम दुआ तो बड़े दूर दूर तक वाकफ आ गए
ਭੰਗੜਾ ਫੁੱਲ ਮੂਡ ਜਿਵੇਂ ਕਿੰਜ ਉੱਡ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਪਿਆ ਆ ਕਿੰਜ ਉੱਡ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਪਿਆ ਆ ਕਿੰਜ ਉੱਡ ਕੇ ਨਾਮ ਹੈ ਸਾਰਾ ਚਸ਼ਮਾ ਲਗਾ ਅੱਛਾ ਚਸ਼ਮਾ ਲਗਾਓ ਨਾ ਸਰ ਆ ਕੀ ਸੁਣਨਾ ਹੀ ਕੀ ਸੁਣਨਾ ਹੈ ਕੋਈ ਤਾਂ ਸੋਹਣਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਤੂੰ ਓਏ ਕੋਈ ਤਾਂ ਸੋਹਣਾ ਇਧਰ ਵੇਖਾਂ ਕੋਈ ਤਾਂ ਸੋਹਣਾ ਉਹ ਖਾਣ ਕੋਈ ਤਾਂ ਸੋਹਣਾ ਕੋਈ ਤਾਂ ਸੋਹਣਾ ਆਨਾ ਸਰ ਆਨਾ ਇਹ ਵਲੌਗ ਤਿਆਰ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਵਲੌਗ ਤਿਆਰ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਤੇ ਕੀ ਕਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੇ ਕੀ ਕਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਕੀ ਕਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਓਏ ਵੇਲੀ ਜਾਣਦੇ ਆਨਾ ਸਰ ਇਹ ਵਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਤੁਮੀ ਵਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਤੁਮੀ ਵਲੌਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਫੁੱਲ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੁੰਡਾ ਫੁੱਲ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੁੰਡਾ ਫੁੱਲ ਮਿਹਨਤ ਇਹ ਜੀ ਆਨਾ ਸਰ हेलो सर क्या नाम है आपका सर चश्मा लगाओ ना सर चश्मा लगाए ना चश्मा लगाए ना चश्मा लगाए ना आना सर या आना तेरा पेठा बड़ा बड़ा हो गया बड़ा हो गया है स्प्रे करना है स्प्रे करना है अब वाम नु भाई तेरा पेठा वाम नु भाई तेरा पेठा जी आनंद ने पेठे लाए ने जी आनंद ने पेठे लाए ने जी आनंद ने हैं भज के भाई खोचा मुझे सोना हो गया क्या नाम है सर आपका चश्मा लगाओ ना सर आपका चश्मा चश्मा लो जी आनंद का पेठा बहाइए आनंद का पेठा बहाइए आनंद ने फुल मेहनत की ने पेठे खाए दल वमन दे ठीक हो गया जी ठीक हो गया पेठे लगे ने वो भी ओ मर मेरे बेच सट्ट लगा मर किड्डा दूर सट्ट लगा मर किड्डा दूर सट्ट लगा मर किड्डा दूर सट्ट लगा ये भी पेठे माशाल्लाह बाबा हो गए ने पेठे माशाल्लाह अनस ने वे फुल मेहनत की है अनस ने वे फुल मेहनत की है अनस ने वे ना चोरी करी ना चोरी करी ना चोरी करी खोटा पेठे चोरी करन आ गए पेठे चोरी करन आ गए चोरी करन आ गए पेठे चोरी करन आ गए ए कितना है कोई पमैश दी कर कितना है कोई पमैश दी कर कितना है कोई पमैश दी कर कितना है कोई चौक हाउता ओ 14 इंच नु छड़ तू किड्डा पमैश ही गया किंज तू पीछा अज फड़े है किंज तू पीछा पर चुक किंज तू पीछा ना लाइन आ गई है सुल्तान राय दी घोड़ी आ गई जैन तल वे ना तेरी है वीडियो में आ गया तू वीडियो में आ गया तू जैन सुल्तान राय दी घोड़ी लेके आ गया सुल्तान राय दी घोड़ी पीछे बॉडीगार्ड भी नाल ही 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 ठीक है ए तो लाला मेहनत कर रहा है तो लाला मेहनत पत्थे पे बढ़ ये ने पत्थे लियाने ठीक है पत्थे लियाने सोचा करिए ना स्टार्ट हाथ रुकान देते करिए ना स्टार्ट हाथ रुकान देते चलो स्टार्ट हाथ रुकान दे ब्लॉग तैयार हो गया ब्लॉग तैयार हो चलो जी ब्लॉग बंद करिए इतने ही चलो जी ब्लॉग बंद करिए चलो जी ब्लॉग बाकी नेक्स्ट वीडियो